It's time to experience something glorious. An Academy Combat. Compete, crack, conquer. A challenging GET contest engineered to give you an experience like none other. Where you put your knowledge to test. And battle it out with the best. To bring out the best in you. An Academy Combat is the most competitive gamified contest for GET till date. With the best of the questions by best educators. With detailed video solutions from top educators right after each contest. Combat live with peers to get real-time rankings and win big. Participate in every contest to improve your ratings. Challenging contests every fortnight or alternate Sunday. Live ranking after every question. Big rewards for top rankers. Your passion to crack GATE deserves this. Your hard work towards your dream deserves this. Fuel your inner fire for the ultimate GATE challenge. An Academy Combat. Register now. Yes, hello everyone. Hello to all of you. Everyone, please confirm beta, am I audible? Am I visible clearly to all of you? Audio video clear hai kya? Good evening Satish, good evening Raima, good evening to all of you. Everyone, please confirm beta, am I audible? Am I visible clearly to all of you? Audio video clear hai. Very good. How are you all? Kaise hain aap sabhi log? तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने स्टार्ट किया था ट्रैवर्सिंग और ट्रैवर्सिंग के लिए आपने डिस्कस किया था लैटिट्यूड क्या होता है डिपार्चर क्या होता है देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द व्हाट इज द समेशन ऑफ लैटिट्यूड एंड समेशन ऑफ डिपार्चर फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स तो कल का कंसेप्ट क्लियर हो गया उसी कंसेप्ट को अप्लाई करते हुए आज कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग So what was the conclusion for a closed traverse? The summation of latitude of all the lines would be equal to zero and the summation of departure of all the lines would be equal to zero. That we have proved. Chalo, so let's start the discussion. Aaj ke discussion ko start karte hain. And before starting the class, let me introduce myself for those who are new to this class. Or watching this class first time, so I am Chitish Sachan. I have completed my M.Tech in structure, qualified GATE 5 times with good rank. I have also qualified various state engineering services exam, AE exam of various states.
My teaching experience in the field of GATE and ESE is more than 5 years, having 3 years research experience too. और सब्जेक्ट जो मैं डील करने वाला हूँ, आई विल डील विद द ट्रांसपोर्टेशन सर्वेइंग आरसीसी एंड सीपीएम. तो दीज आर माई सब्जेक्ट दैट आई विल कवर फॉर द एग्जाम गेट, ईएससी और जो भी आपके स्टेट्स के एई और जेई के एग्जाम है. फॉर दैट द डिस्कशन इज गोइंग टू बी यूजफुल फॉर ऑल ऑफ यू. दिस इज माई रेफरल कोड दैट इज KKS10. इस कोड की हेल्प से आप सभी अनअकैडमी के फ्री प्लान्स को एक्सेस कर सकते हैं. And to access all the free plans of Unacademy, there will be a requirement of the code. You can use this code. So if you have not downloaded the Unacademy app yet, just download the Unacademy app and start accessing all the free classes of all educator. So aap sabhi special live classes ko attend kar sakte hain. So interactive live classes will there, polls participation will there, you will get your ranking. You can raise your hand to talk to your educator in a live class. और अपने डाउट्स का डिस्कशन कर सकते हैं आप इन अ रियल टाइम. यू विल गेट द नोटिफिकेशन ऑफ ऑल द क्लासेस. लेक्चर्स नोट यू कैन इजिली डाउनलोड जस्ट आफ्टर द क्लास एंड यू कैन वॉच द लाइव एज वेल एज रिकॉर्डेड सेशन. तो दीज आर द फीचर्स ऑफ द स्पेशल क्लासेस एंड विद द हेल्प ऑफ दिस कोड दैट इज KKS10 यू कैन अटेंड ऑल द फ्री क्लासेज ऑफ ऑल एजुकेटर. और हम लोग मिलने वाले हैं आज 9:30 PM पे, जहाँ पर हम लोग बात करेंगे ट्रैफिक इंजीनियरिंग की. तो रिविजन क्लासेस चल रही है आपकी ट्रैफिक इंजीनियरिंग की. तो डू ज्वाइन द क्लास एट 9:30 PM. आई विल शेयर द क्लास लिंक ऑन द टेलीग्राम. एंड इफ यू वॉन्ट टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन विद अनअकैडमी इन अ सिस्टमैटिक वे, इन ऑर्गेनाइज वे, यू कैन प्लान योर सब्सक्रिप्शन. टू टाइप्स ऑफ सब्सक्रिप्शन आर अवेलेबल. वन इज प्लस एंड सेकेंड इज आइकोनिक. इन द केस ऑफ प्लस वॉट यू विल गेट, लाइव क्लासेज, लाइव बैचेज विल प्रोवाइडेड टू यू. क्रैश कोर्सेज विल देयर, वीकली टेस्ट विल देयर. Doubt solving sessions every fourth class will be related to your doubt. Subject we are going to cover that will be bilingual, English and Hindi. There will be no language barrier as such. Just be language comfortable, you can start your discussion in that particular language. Rank improvement batches will also provided to you. So all these are the features of the plus subscription. One more option is available, that is iconic. In the case of iconic, what you will get, to study planner will there. In additional to plus features, some more features are there, as you can see in the case of iconic, like study planner will there, personal coach, personal mentor will provided to you, dedicated doubt clearing instructor will there, study material will also provided to you. In the case of iconic, you will get study booster sessions, and for all your tests you will get personalized test analysis. So these are the features of the plus and iconic subscription, and for both the subscription you can use this code, that is KKS10, while completing your subscription process to avail 10% off on your subscription cost. And you can enroll for all these batches. If you are preparing for GATE 2022 and GATE 2023, you can enroll for the batch A and batch K. सब्जेक्ट जो आपका स्टार्ट हुआ, दैट इज द स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, 8 सितंबर से आपका बैच स्टार्ट हुआ है. एंड इफ यू टॉक अबाउट द ईएससी, अगर ईएससी एग्जाम की बात करते हैं, तो यू कैन इनरोल फॉर द बैच बी फॉर जीएस. सब्जेक्ट जो डिस्कस किया जा रहा है, दैट इज द आईसीटी. और 15 सितंबर, मतलब कल से, वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ प्लस कोर्स, जहां पर हम लोग बात करने वाले हैं ट्रैफिक इंजीनियरिंग की. तो ट्रैफिक इंजीनियरिंग का क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है, जहां पर मैं डिस्कस करने वाला हूं कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रैफिक इंजीनियरिंग. और ये क्लास आपकी होने वाली 4 PM to 5:30 PM. तो आप सभी इस बैच के साथ अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं. तो आफ्टर द सब्सक्रिप्शन प्रोसेस यू विल एबल टू एक्सेस ऑल दीज बैचेस. 4 PM वाले, हाँ 4 PM वाली क्लास नहीं हो पाई, पता नहीं कुछ टेक्निकल इशू की वजह से वो क्लास कंडक्ट नहीं हो पाई है. तो जो भी हमारा लास्ट क्लास तक का डिस्कशन था, इन द लास्ट क्लास वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द ट्रैफिक स्पीड स्टडी. स्पॉट स्पीड को मेजर करना सीख गए थे ना कल की क्लास में, स्पॉट स्पीड तक का रिवीजन कर लिया था. वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द मिरर बॉक्स और इनोस्कोप मेथड, एलिवेटेड ऑब्जर्वर मेथड, फोटोग्राफिक मेथड और रडार गन मेथड. उसी के आगे का कंटिन्यूएशन होगा, डोंट वरी. टुडे एट 9:30 PM. हाँ भाई, तो बातचीत चल रही थी. वी वर डिस्कसिंग अबाउट द ट्रैवर्सिंग फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स. और क्लोज ट्रैवर्स के केस में देखो, अब तक बिल्कुल क्लियर हो गया है कि व्हाट वी विल डू, वी विल मेजर द बियरिंग्स
वी विल मेजर द बियरिंग्स एंड द लेंथ ऑफ द लाइन. जो भी आपका ट्रैवर्स है फील्ड मेजरमेंट के नाम पे आपको ये दो डेटा कलेक्ट करने. तो कल एक मैंने एक रैंडम ट्रैवर्स लिया था, दैट वाज द क्लोज ट्रैवर्स. तो क्या जो कंक्लूजन आपने निकाले थे दैट समेशन फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स, एक क्लोज ट्रैवर्स के लिए समेशन ऑफ लैटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन, एल्जेब्रिक समेशन ऑफ लैटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो एंड समेशन ऑफ डी शुड बी इक्वल टू जीरो. बेटा कोई भी सवाल है, कैसा भी सवाल है, सुन लो ध्यान से, किसी भी तरीके का कोई भी सवाल हो ट्रैवर्सिंग से रिलेटेड, अगर क्लोज ट्रैवर्स दिया है कंसेप्ट इतना ही लगेगा, इसके अलावा और कोई कंसेप्ट नहीं लगेगा. इसी कंसेप्ट से रिलेटेड सवाल होगा, सवाल के पूछने के तरीके अलग अलग हो सकते हैं, बट डू रिमेंबर दिस पॉइंट. इसको तो किसी भी तरीके से मिस नहीं करना है, और यही लॉजिक है और यही कंसेप्ट है कि फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स जितनी भी उस ट्रैवर्स की लाइन है उन सभी लाइन्स का अगर लैटिट्यूड ले लेंगे और उसका समेशन ले लेंगे, एल्जेब्रिक समेशन ले लेंगे, देन वी विल गेट द समेशन ऑफ लैटिट्यूड शुड बी इक्वल टू द जीरो फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स. सिमिलरली द सेम कंसेप्ट इज अप्लाइड फॉर द डिपार्चर ऑल्सो, सेम कंसेप्ट इज अप्लाइड फॉर द डिपार्चर ऑल्सो. तो कोई भी ट्रैवर्स हो यार, एक बार प्रैक्टिस के लिए कर लेते हैं, कोई भी क्लोज ट्रैवर्स हो, जरूरी नहीं कि कल मैंने जो ट्रैवर्स बनाया था उसी की बात करें. मान लो लेट से जस्ट फॉर योर प्रैक्टिस एक बार और प्रैक्टिस कर लेते हैं, देन वी विल सी द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम. तो लेट से दिस इज द ट्रैवर्स ए बी सी डी, कोई भी रैंडम ले लो आप, 5 लाइन ले लो, 10 लाइन ले लो, दैट इज नॉट कंसर्न. कंसर्न ये है कि वो ट्रैवर्स क्लोज ट्रैवर्स होना चाहिए. कल कितना 4 लाइन्स का किया था क्या, कल आपने जो प्रैक्टिस किया था 4 लाइन्स के लिए किया था क्या, एक बार कंफर्म करना. अगर 4s के लिए करा था तो आज 5 या 6 लाइन के लिए कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है. चलो तो आज एक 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 बार और जल्दी से प्रैक्टिस कर लेते हैं, ताकि अगर कहीं किसी का कोई पॉइंट रह गया हो तो क्लियर हो जाए. मान लो भाई ये ट्रैवर्स है, अब ठीक है, अब ठीक है, ये दूसरा रैंडम ट्रैवर्स ले लिया. बस इंपॉर्टेंट क्या, ये ट्रैवर्स क्लोज होना चाहिए. तो फॉर एग्जांपल दिस इज योर ए बी सी डी ई एफ, जरा देखो इसके लैटिट्यूड एंड डिपार्चर प्लॉट करके देखो, कर पाओगे क्या. तो टेक 1 मिनट टाइम टू प्लॉट ऑल द लैटिट्यूड एंड डिपार्चर ऑफ ऑल द लाइंस फॉर दिस क्लोज ट्रैवर्स, जस्ट फॉर योर प्रैक्टिस. तो एवरीवन ट्राई टू प्लॉट द लैटिट्यूड एंड डिपार्चर ऑफ ऑल द लाइंस, जितनी भी लाइंस आपको यहां पर दिख रही है इनके लैटिट्यूड एंड डिपार्चर को प्लॉट करने की कोशिश करिए. तो लैटिट्यूड चलो आज प्लॉट करेंगे, मैं प्लॉट करूंगा लैटिट्यूड. लैटिट्यूड के लिए मैं यूज करूंगा रेड लाइन और डिपार्चर के लिए मैं यूज करूंगा ब्लू लाइन. खुश, तो कुछ नहीं करना, सिंपल देख लो क्या पोजीशन है. अगर आप हर लाइन की बियरिंग के लिए 4 बियरिंग को WCB में यूज कर रहे हैं, यू नीड नॉट टू अप्लाई द साइंस मैनुअली. आपके लैटिट्यूड और डिपार्चर के जो भी साइन होंगे वो ऑटोमेटिकली दैट विल बी टेकन केयर बाय द साइन थीटा एंड कॉस थीटा, बट द थीटा शुड बी इन द WCB सिस्टम. फॉर दैट जब कभी भी हम लैटिट्यूड और डिपार्चर डिफाइन करेंगे किसी भी लाइन का, वी विल यूज द थीटा इन WCB 4 बियरिंग. हाँ भाई कर लिया कि नहीं, पर जल्दी से बता दो. इन सभी लाइंस के लैटिट्यूड और डिपार्चर को प्लॉट कर लिया, यस और नो? हैव यू प्लॉटेड ऑल द लैटिट्यूड एंड ऑल द डिपार्चर ऑफ ऑल द लाइंस?
चलो तो जिनसे नहीं हो पा रहा है एक बार देख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई बात नहीं। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ तो बना लोगे भाई, क्वाड्रेंट सिस्टम तो बना लोगे। चलो तो क्या बोला गया, लैटिट्यूड को अपन लेंगे रेड कलर से, ठीक है। ए बी लाइन की बात करते हैं, ए बी लाइन फोर्थ क्वाड्रेंट, ए बी लाइन के लिए लैटिट्यूड वी विल टेक ऑन द साउथ, और साउथ पे आप जो एक्चुअल में लैटिट्यूड लोगे वो ये होने वाला है। ये देखो, दिस विल बी द लैटिट्यूड, दिस विल बी द लैटिट्यूड, यस और नो बेटा? ये लैटिट्यूड, अरे इसी लाइन को तो मैं यहां पर भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, बोलो। आई कैन रिप्रेजेंट द लैटिट्यूड ऑफ दिस लाइन विद द हेल्प ऑफ दिस लाइन, यस और नो? ये लो, ये हो गया इसका लैटिट्यूड। सिमिलरली लैटिट्यूड विल बी नेगेटिव, पहली लाइन का जो लैटिट्यूड होगा दैट लैटिट्यूड इज गोइंग टू बी नेगेटिव, L1 विल बी नेगेटिव। सिमिलरली अगर इस लाइन के डिपार्चर की बात करें, डिपार्चर वी विल टेक ऑन द ईस्ट एंड डिपार्चर विल बी पॉजिटिव। ये डिपार्चर क्या होने वाला, दिस D1 इज गोइंग टू बी पॉजिटिव, दिस D1 इज गोइंग टू बी पॉजिटिव, यस और नो? तो दिस वॉज द डिपार्चर, तो मैं बार बार रिप्रेजेंट कर दे रहा हूं, तो इन दिस वे वी कैन रिप्रेजेंट द लैटिट्यूड एंड डिपार्चर ऑफ द फर्स्ट लाइन। क्लियर है? बोलो भाई। सिमिलरली इफ वी टॉक अबाउट द, इफ वी टॉक अबाउट द लाइन बीसी, बीसी लाइन की बात करते हैं, अगेन द लैटिट्यूड विल बी निगेटिव एंड डिपार्चर विल बी पॉजिटिव, यस और नो? द लैटिट्यूड विल बी निगेटिव एंड द डिपार्चर विल बी पॉजिटिव। तो लैटिट्यूड को तो वी कैन रिप्रेजेंट विद द हेल्प ऑफ दिस नोटेशंस, ये लैटिट्यूड दिखा दिया, ये लो, दिस इज, अरे यस, तो लैटिट्यूड इज गोइंग टू बी निगेटिव और डिपार्चर के लिए अपन यूज कर रहे हैं, तो दिस विल बी इक्वल टू द डिपार्चर, दिस इज गोइंग टू बी इक्वल टू, ये होने वाला था डिपार्चर, तो दिस इज गोइंग टू बी डिपार्चर एंड डिपार्चर विल बी पॉजिटिव। तो L2 इज निगेटिव, डिपार्चर 2 इज पॉजिटिव, कोई दिक्कत, एनी प्रॉब्लम टू एनीवन? सिमिलरली इफ वी टॉक अबाउट द लाइन CD, CD लाइन के लिए बात करोगे, लैटिट्यूड अगेन इज गोइंग टू बी निगेटिव, तो ये लैटिट्यूड हो जाएगा बेटा, दिस इज गोइंग टू बी L3 माइनस डिपार्चर, दिस इज गोइंग टू बी द डिपार्चर D3, और ये भी होने वाला माइनस इस बार, यस और नो? एंड सो ऑन। तो हर तरीके से आप इनके क्या निकाल सकते हैं, दिस इज गोइंग टू बी योर डिपार्चर 4, डिपार्चर 4 इज गोइंग टू बी निगेटिव और लैटिट्यूड विल बी पॉजिटिव, L4 विल बी पॉजिटिव, यस और नो? एंड सो ऑन। अब तो कर लोगे ना भाई, डिपार्चर इज गोइंग टू बी पॉजिटिव, दिस डिपार्चर इज गोइंग टू बी द पॉजिटिव D5 एंड दिस लैटिट्यूड विल बी ऑल्सो पॉजिटिव, L5 विल बी पॉजिटिव। और अगर इस लाइन की बात करें, अगेन द डिपार्चर, दिस डिपार्चर विल बी D6 विल बी इक्वल टू पॉजिटिव एंड लैटिट्यूड 6 विल बी ऑल्सो पॉजिटिव। इन दिस वे वी कैन फाइंड आउट द ऑल द लैटिट्यूड्स एंड ऑल द डिपार्चर्स, करके देख लो। अगर ये ट्रैवर्स क्लोज ट्रैवर्स है, तुम्हें दिख रहा है, व्हाट यू विल गेट फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स, फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स, जो भी नाम दिया था आपने, ABCDEFG, समेशन ऑफ लैटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन दैट विल कम्स इक्वल टू 0 एंड समेशन ऑफ डिपार्चर शुड बी इक्वल टू 0। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी भी क्लोज ट्रैवर्स के लिए, दोनों बातें हैं, अगर समेशन ऑफ लैटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू 0 आ रहा है, समेशन ऑफ डिपार्चर ऑफ ऑल द लाइन 0 आ रहा है, इसका मतलब वहां पर किसी भी तरीके की कोई भी क्लोजिंग एरर नहीं है। जब ये डायग्राम मैंने यहां पर लिया, जब ये ट्रैवर्स मैंने यहां पर लिया, तो आप इसको पेपर में ले रहे हैं कि ग्राउंड में ले रहे हैं, अभी इसकी हमने बात नहीं की। तो कोई भी ट्रैवर्स, या वो ट्रैवर्स ग्राउंड में हो, वो ट्रैवर्स पेपर में हो, कंडीशन इंपॉर्टेंट ये है कि अगर उसके लैटिट्यूड्स का समेशन 0 आ रहा है, डिपार्चर का समेशन 0 आ रहा है, तो मानो या ना मानो वो ट्रैवर्स कैसा होने वाला है,
दैट ट्रैवर्स विल बी द क्लोज ट्रैवर्स, देयर विल बी नो एरर, कोई भी एरर नहीं है, क्लोज ट्रैवर्स का फॉर्मेशन हो रहा है। तो फिर से मैं रिपीट कर देता हूं, पूरे कहानी का कंक्लूजन जो है वो सिर्फ इतना है और यही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यू विल फाइंड फ्रिक्वेंट क्वेश्चन इन गेट एग्जाम, गेट के एग्जाम में यहां से अच्छे सवाल आपको देखने को मिलते हैं। तो किस किस तरीके के सवाल आपके एग्जाम में आते हैं, नाउ दैट वी विल डिस्कस ऑल दोज प्रॉब्लम्स वन बाय वन। तो कंसेप्ट अगर क्लियर हो गया तो सवाल की तरफ फिर मूव किया जाए। इफ द कंसेप्ट पार्ट इज क्लियर टू एवरीवन देन वी कैन मूव टू द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम, यस और नो? चलिए खेलिए, क्वेश्चन नंबर वन खेलो खेलो खेलो। क्वेश्चन नंबर वन, गेट टू मार्क, आई होप द क्वेश्चन इज क्लियरली विजिबल टू ऑल ऑफ यू। क्वेश्चन क्लियरली विजिबल है ना, एक बार कंफर्म कर देना, ऑल द डेटा इज क्लियरली विजिबल टू ऑल ऑफ यू, यस और नो? बहुत अच्छा सवाल है, मस्त क्वेश्चन, ट्रैवर्सिंग का सबसे अच्छा सवाल अब तक यही आया है। कितना टाइम चाहिए बस ये बता दो, एक मिनट या दो मिनट, बस यही दो ऑप्शन है। हाउ मच टाइम डू यू रिक्वायर टू सॉल्व दिस क्वेश्चन? एंड आई वॉन्ट आप सभी लोग, जितने लोग भी क्लास में हैं, इस क्वेश्चन को ट्राई जरूर करें। और अगर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं, योर ऑल द कंसेप्ट्स ऑफ द ट्रैवर्सिंग इज क्लियर। चलो योर टाइम स्टार्ट्स नाउ। वेरी गुड, आंसर आना स्टार्ट हो गए, ए, वेरी गुड। व्हाट अबाउट अदर्स? What about others? भाई टाइम हो गया तुम्हारा, दो मिनट का टाइम हो गया, आंसर्स आ जाना चाहिए। तो अब तक सिर्फ एक स्टूडेंट का आंसर आया है, व्हाट अबाउट अदर्स? बाकी लोग क्या कर रहे हो भाई?
वेरी गुड, सतीश का भी आंसर आ गया ए। चलो तो सुना स्टार्ट द एक्सप्लेनेशन, हैव यू ट्राइड, ट्राई कर लिया सभी ने? चलो तो आई थिंक आई हैव प्रोवाइडेड सफिशिएंट टाइम, आई हैव प्रोवाइडेड ऑलमोस्ट 3 मिनट्स टू अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन, टू सॉल्व दिस क्वेश्चन। आप सभी ने अपना अटेम्प्ट ले लिया होगा, जिनसे आंसर आ गया बहुत अच्छी बात है, और जिनसे आंसर नहीं आया है और अच्छी बात है, समझेंगे सीखेंगे। क्या बोला गया, सवाल को पढ़ो, कोई जल्दी नहीं, आराम से पढ़ो। बोला गया इन द फिगर गिवन बिलो, इन द फिगर गिवन बिलो लेंथ पी क्यू, लेंथ पी क्यू इसकी जो होल सर्कल बियरिंग दी गई है, ये जो पी क्यू लाइन आपको दिख रही है इसकी जो होल सर्कल बियरिंग दी गई है दैट इज 30 डिग्री, दैट इज 30 डिग्री, और लाइन जो क्यूपी है, क्यू आर उसकी जो होल सर्कल बियरिंग दी गई है वो 45 डिग्री दी गई, ऐसा सवाल में बोलना है। रिस्पेक्टिवली अप टू द 3 डेसिमल प्लेसेस आर, आपसे पूछा गया लाइन, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, नहीं हो पाया अभी होगा, जिनसे भी नहीं हो पाया बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, सवाल अभी सॉल्व हो जाएगा, कंसेप्ट भी आपको समझ में आ जाएगा, समझो ध्यान से। कह रहा है इन द फिगर गिवन बिलो लेंथ पी क्यू और क्यू आर कितना होगा, लेंथ पी क्यू और क्यू आर कितना होगा अगर पी क्यू की थीटा डब्ल्यू सी बी दे रखा गया 30 डिग्री और क्यू आर का थीटा होल सर्कल बियरिंग दे रखा गया 45 डिग्री। यहां तक तो समझ में आ गया ना, सवाल समझ लो, केवल पूछा क्या गया ये तो समझ लो, पूछा क्या गया है। तो आपसे यहां पे लेट से दिस लेंथ इज L1, दिस लेंथ इज L2, PQ की लेंथ को मैंने L1 बोल दिया है और QR की लेंथ को मैंने L2 बोल दिया है, वो जानना चाह रहे हैं ये L1 और L2 की वैल्यू क्या होगी। तो ये बियरिंग्स दे रखी गई थी, ये बियरिंग्स लिख दी, इसके अलावा कुछ बातें इन्होंने और करी है। इन्होंने बोला ये जो पॉइंट आर है ना भाई, इसके ये कोऑर्डिनेट्स हैं, अरे पॉइंट आर के कोऑर्डिनेट्स हैं 1000 north and 1000 east, ये आपका नॉर्थ दे रखा गया, ये आपका ईस्ट दे रखा गया। सिमिलरली पॉइंट पी के भी कोऑर्डिनेट्स आपको दिए गए 100 north and 200 east, बस इतना डेटा दिया गया। अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने बात करी थी कि जीवन में जब कभी भी क्लोज ट्रैवर्स होगा, अगर आप इस ध्यान से देखेंगे तो लिख सकते हैं आप ट्रैवर्स पी क्यू आर पी इज अ क्लोज ट्रैवर्स। कैसा ट्रैवर्स देखने को लग रहा है तुम्हें, इज अ क्लोज ट्रैवर्स है सर, नो पी क्यू आर पी, पी इज द स्टार्ट पॉइंट ऑफ दिस ट्रैवर्स एंड पी इज ऑल्सो द एंड पॉइंट फॉर दिस ट्रैवर्स। बोलो भाई, कंफर्म करते जाओ, अगर बातें यहां तक समझ में आती जा रही हैं तो बताते जाओ मुझे चैट बॉक्स में। तो यार क्लोज ट्रैवर्स के नाम पे तो हमने केवल इतना ही पढ़ा है अब तक कि अगर कहीं पर कोई भी क्लोज ट्रैवर्स होगा तो उसके सभी लाइंस के लैटिट्यूड का समेशन, अलजेब्रिक समेशन जीरो होना चाहिए और उसके सभी लाइंस के डिपार्चर का अलजेब्रिक समेशन जीरो होना चाहिए। कंसेप्ट तो इतना ही लगना है, अब कैसे लगना है ये देख लेंगे बस। चलो एक डायग्राम तो हो गया, एक अपना डायग्राम बनाते हैं, थोड़ा बड़ा बड़ा है, फील आया था कि ये लो। तो जो अब तक पढ़ा है, जो अब तक दिया है सवाल में, उसी को यहां पर रिप्रेजेंट कर देता हूं मैं। तो ये ट्रैवर्स था पी क्यू आर, इसकी लेंथ तुमने बोली L1, इसकी लेंथ तुमने बोली L2 और इसकी लेंथ बोल देते हैं L3। अब लाइन है तो लेंथ तो होगी ना भाई, हा?
ये एंगल भाई साहब ने दिया 30 डिग्री, दिस एंगल दे हैव प्रोवाइडेड दैट इज 45 डिग्री, ये एंगल 45 डिग्री दिया है, बाकी कोई एंगल एंगल दिए नहीं है। दिस इज द ईस्ट एंड दिस इज द नॉर्थ। पॉइंट पी की अगर बात करते हैं तो पॉइंट पी के इन्होंने पॉइंट्स एक्सप्लेन कर रखे हैं, 100 नॉर्थ 200 ईस्ट, 100 नॉर्थ एंड 200 ईस्ट। और पॉइंट अगर आर की बात करते हैं तो इन्होंने बोल रखा है 1000 नॉर्थ 1000 ईस्ट। अच्छा, 1000 नॉर्थ और 1000 ईस्ट। फिर से मैं रिपीट करता हूं, ये ट्रैवर्स पी क्यू आर पी जो दिख रहा है कैसा ट्रैवर्स है, इट इज अ क्लोज ट्रैवर्स, मतलब इसके लाइन वन का लैटिट्यूड लाइन एल वन प्लस एल टू प्लस एल थ्री दैट शुड बी इक्वल टू जीरो। तो एल्जेब्रिक समेशन ऑफ ऑल द लैटिट्यूड शुड बी इक्वल टू जीरो। यार तुम्हें क्या किसी भी लाइन का लैटिट्यूड और डिपार्चर निकालना नहीं आता है? किसी भी लाइन का जो लैटिट्यूड होगा वो प्रोजेक्शन होगा नॉर्थ साउथ एक्सिस में, उसी लाइन का प्रोजेक्शन ईस्ट वेस्ट एक्सिस में जो होगा उसको हम बोलेंगे डिपार्चर। कल से लेके अब तक हम इतना तो सीख ही चुके हैं कि किसी भी लाइन का लैटिट्यूड और डिपार्चर कैसे निकालें। बोलो हाँ, सीख चुके हो या नहीं? बोल ही नहीं रहे हो। तो आता है तो खेलो। तो यहां पर निकालो सभी लाइंस के लैटिट्यूड्स। लेट से लाइन पी क्यू हो गया, लाइन क्यू आर हो गया और लाइन आर पी हो गया, इन सभी के लैटिट्यूड्स और डिपार्चर निकालो जरा। पी क्यू का लैटिट्यूड क्या होगा? इसकी लेंथ है एल वन, ये एंगल है थीटा, प्रोजेक्शन आएगा नॉर्थ में, नॉर्थ का प्रोजेक्शन होगा पॉजिटिव, नॉर्थ का प्रोजेक्शन होगा पॉजिटिव। तो इसको लिख सकते हैं क्या, एल वन कॉस 30। जहां पर ना समझ में आए पूछ लेना, क्योंकि ये बियरिंग दे रखी गई थी फोर बियरिंग, तुमने एल वन एज्यूम कर ली है। तो वी विल टेक द प्रोजेक्शन ऑफ द पी क्यू लाइन ऑन द नॉर्थ, नॉर्थ में ले रहे हैं तो प्लस हो गया इन पी क्यू। बोलो हाँ, ठीक है। क्या लैग आ रहा भाई? सचिन को लैग आ रहा है। बताओ भाई बाकी लोग, ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं? तो यहां पर बातें कर रहे हैं हम लोग लैटिट्यूड की, और यहां पर भी बातें करेंगे डिपार्चर की। तो व्हाट विल बी द डिपार्चर ऑफ द लाइन वन, लाइन वन पी क्यू लाइन का। सबको लैग आ रहा है क्या? अरे इज देयर एनी ऑडियो वीडियो प्रॉब्लम? कंफर्म करो बेटा क्लियर है कि नहीं। डॉक्टर साहब को भी लैग दिख रहा है। अच्छा बीच में हुआ था, अभी सही है ना? हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया, सही होगा। हाँ भाई क्या खेल लेते? तो पहली लाइन का लैटिट्यूड हो गया L1 cos 30, कोई तकलीफ किसी को? What will be the departure of the line वन? पहली लाइन पी क्यू का डिपार्चर लेंगे, लाल मेरे डिपार्चर आएगा ईस्ट में, एंगल थीटा है, L1 sin 30, ईस्ट का पॉजिटिव, L1 sin 30, ये लो। खुश तो बहुत हो गया आज तुम। तो पहली लाइन का लैटिट्यूड और डिपार्चर तुमने लिख दिया है, लैटिट्यूड नॉर्थ में आ रहा था पॉजिटिव हो गया, डिपार्चर ईस्ट में आ रहा था पॉजिटिव हो गया। आ जाओ आगे आ जाओ। व्हाट अबाउट द नेक्स्ट लाइन क्यू आर? कुछ नहीं है सर, अब हो गया कर लेंगे। तो एल टू कॉस 45, डिपार्चर विल बी ऑन द ईस्ट, एल टू साइन 45।
बहुत बढ़िया। बात करो लाइन आरपी की, यहां पर खेल है यार। आरपी लाइन के साथ दिक्कत क्या है ना, अगर मुझे इस आरपी लाइन की वो ये बियरिंग दे देता थीटा तो खेल जाते, लेकिन उसने बियरिंग सवाल में दी नहीं रखी है। और मुझे इस आरपी लाइन का लैटिट्यूड और डिपार्चर चाहिए, बिना लैटिट्यूड और डिपार्चर के काम हमारा चलेगा नहीं। तो मेरे लाल, उसने इसीलिए तो तुम्हें पॉइंट पी और आर के कोऑर्डिनेट्स दे रखे गए। देखो तो पॉइंट पी की बेटा अगर बात करते तो बोल रहा 100 नॉर्थ में, मतलब पॉइंट पी के लिए बोल रखा है ये 100 नॉर्थ में है। ये 100 है, 1000 मत समझ लेना। ये डिस्टेंस भाई साहब ने दे रखी गई 100। पॉइंट पी का ही दूसरा पोजीशन क्या, 200 ईस्ट। अच्छा सही है, तो ये वैल्यू दे रखी गई इन्होंने 200। सही है। सिमिलरली अगर पॉइंट आर की बात करते हैं तो पॉइंट आर के लिए भैया ने बोला है कि जो ईस्ट पे है वो 1000 है। अच्छा, तो ईस्ट पे जो दे रखा गया पॉइंट पी, पॉइंट पी, पॉइंट पी, ये दे रखा गया 1000। यही तो कोऑर्डिनेट्स हैं। सिमिलरली अगर पॉइंट आर की बात करें और नॉर्थ में बात करें तो दिस वैल्यू दे हैव ऑल्सो प्रोवाइडेड एज 1000। ये लो, इतनी मेहनत कर रखी है इन्होंने। अगर एंगल और एंगल पता होता ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अगर मैं इस लाइन की बात करता आरपी लाइन की, तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड क्वाड्रेंट लैटिट्यूड साउथ में लेते, बोलते जाओ साथ साथ, लैटिट्यूड साउथ में लेते, और मानो या ना मानो ये लैटिट्यूड जो होता वो इस लाइन के बराबर होता। अब इतना साफ बनाया तो पूरा ही साफ बनाएंगे। ये लो, ये इस आरपी लाइन का लैटिट्यूड होता ही है। दिस विल बी द लैटिट्यूड ऑफ द आरपी लाइन। ये लाइन दिख रही है, बोलो। हाँ, इस आरपी लाइन के अगर डिपार्चर की बात करते तो दिस विल बी द डिपार्चर, यही डिपार्चर होता रेड वाला। अरे यार, नहीं दिया उसने थीटा, उसने थीटा वीटा तुमको नहीं दिया है, तो स्टिल यू कैन कैलकुलेट दिस लैटिट्यूड एंड डिपार्चर, यस और नो, विद द हेल्प ऑफ द डेटा गिवन इन द क्वेश्चन। अभी भी आप इस पोजीशन पे हैं कि यू कैन फाइंड आउट द लैटिट्यूड एंड डिपार्चर ऑफ दिस लाइन। मतलब अगर इस पॉइंट को मैं बोल दूं ओ, अपनी तसल्ली के लिए, अपनी खुशी के लिए, तो क्या मैं लिख सकता हूं आरपी का जो लैटिट्यूड होगा दैट विल बी द आर ओ। बोलो हाँ, आरपी लाइन का जो डिपार्चर होगा दैट विल बी योर पी ओ। ओहो, ये क्या लिख दिया मैंने। तो आर ओ और ओ पी ओ, नहीं यार ये नहीं लिखेंगे इसको, मैं ऐसे लिखूंगा ओपी। ओपी कोई लॉजिक नहीं है, तुम कैसे भी लिख सकते हो। ठीक है, अरे याद मत कर लेना कि ओपी लिखेंगे। तो भैया आरओ की वैल्यू बता दो जल्दी से मेरे लाल। तो आरओ की वैल्यू जो होने वाली मेरे लाल, दैट विल बी इक्वल टू 1000 माइनस 100, ये हो जाएगी 900। ओपी की जो वैल्यू होगी दैट विल बी इक्वल टू 1000 माइनस 200, 1000 माइनस 200, दैट विल बी इक्वल टू, दिख रहा है कि नहीं, दिखना चाहिए भाई, दैट विल बी इक्वल टू 800। केवल मैग्नीट्यूड से काम नहीं चलेगा, समझ रहे हो, केवल मैग्नीट्यूड से काम नहीं चलेगा, तुम्हें पता होना चाहिए इनका साइन क्या है। अरे देखो आरपी लाइन को, लैटिट्यूड लिया है तुमने साउथ में, मेरे लाल ये होगा निगेटिव। डिपार्चर लिया है तुमने वेस्ट में, दिस डिपार्चर विल बी ऑल्सो इक्वल टू निगेटिव। ये लैटिट्यूड और डिपार्चर दोनों ही निगेटिव होंगे। नहीं समझ आ रहा सर, कुछ भी समझ में नहीं आया।
तो फिर बचा क्या? तुम्हें बता ही रखा मैंने, क्लोज ट्रैवर्स की जब जब बात होगी हम एक ही बात लिखेंगे, फॉर अ क्लोज्ड ट्रैवर्स। यार देखो कितने अननोन हैं इस सवाल में, कितने अननोन थे, L1 और L2 दो अननोन है, और L1 और L2 दो अननोन निकालने के लिए कम से कम दो इक्वेशन होनी चाहिए। अबे बना देंगे, तो समेशन ऑफ लैटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो। पहली लाइन का लैटिट्यूड है प्लस L1 cos 30, अच्छा L1 cos 30, दूसरे लाइन का लैटिट्यूड है L2 cos 45, और तीसरे लाइन का लैटिट्यूड है -900, इट शुड बी इक्वल टू जीरो, इक्वेशन नंबर वन। समेशन ऑफ डिपार्चर ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो, तो L1 sin 45, अबे L1 sin 30 प्लस L2 sin 45 -800 विल बी इक्वल टू जीरो। मेरे लाल अब मुझे कुछ नहीं आता है, फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 L1 और L2 जो आएगा ये आप मुझे बताएंगे। अरे आप बता भी दो, टू 73.205 मीटर, नाइन 38.186 मीटर आंसर। आई थिंक ए, दो बच्चों का आंसर आया था ए, उनको मिलते हैं +2 मार्क्स, एंजॉय। बताओ भाई ऐसा कौन सा कंसेप्ट था जो आपको पता नहीं था, बस ये बता दो। इन दिस वे यू कैन कैलकुलेट द L1 एंड L2, और यही सवाल में पूछा गया था। एनी डाउट टू एनीवन एट एनी पॉइंट, यू कैन आस्क योर डाउट, यू कैन आस्क योर क्वेरी। यहां तक के डिस्कशन में किसी को कहीं पे भी कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो पूछ सकते हो। और खेले, और खेलोगे बोलो भाई, और खेला जाए, खेलो। क्वेश्चन नंबर टू, गेट 2 मार्क, खेलो। वेरी सिंपल क्वेश्चन, यू कैन इजिली सॉल्व। आई एम प्रोवाइडिंग यू 2 मिनट टाइम एंड योर टाइम स्टार्ट्स नाउ।
ऑप्शंस बहुत क्लोज हैं, कोई बात नहीं बेटा, जब आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे व्हाट एवर आंसर यू विल गेट दैट दे हैव प्रोवाइडेड, डोंट वरी। तो करेक्ट आंसर आपको प्रोवाइड किया गया है। सवाल को समझने की कोशिश करो, कंसेप्ट तुम्हें पता है, तो डोंट वरी फॉर द कंसेप्ट दैट यू नो वेरी वेल। बताओ भाई आंसर आया किसी का? वेरी गुड, आंसर आना स्टार्ट हो गए। तो सौविक का आंसर आया बी। व्हाट अबाउट अदर्स? वेरी गुड, सबका आंसर आ गया, सबका आंसर आ गया। अबे कुछ करना ही नहीं था, आंसर तो आएगा ही। चलो स्टार्ट करें एक्सप्लेनेशन। दोज हु आर नॉट एबल टू सॉल्व लिसन केयरफुली और समझो बेटा। द ऑब्जर्वेशन फ्रॉम अ क्लोज लूप ट्रैवर्स अराउंड एन ऑब्स्टिकल आर, कोई भी ऑब्स्टिकल था तो यहां पर सर्वे नहीं कर सकते थे, तो आपने ट्रैवर्सिंग अडॉप्ट कर ली, आपने ट्रैवर्सिंग अडॉप्ट कर ली और उसने बोल रखा है लाइन जो दे रखी गई है और ऑब्जर्वेशन स्टेशन के लेंथ L1, L2, L3, L4 एंड क्लॉक वाइज डायरेक्शन पे बियरिंग दे रखी है और हमें इसी की जरूरत है। मतलब ये एल दे रखा गया, ये थीटा दे रखा गया, ये एल दे रखा गया और ये थीटा दे रखा गया। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द मिसिंग मेजरमेंट? ये मिसिंग जो एल वन है, अरे यार, एक इक्वेशन, एक अननोन को फाइंड आउट करने के लिए कितनी इक्वेशन रिक्वायर्ड है? एक अननोन को फाइंड आउट करने के लिए कितनी इक्वेशन रिक्वायर्ड? ओनली वन इक्वेशन, यस और नो? और तुम्हारे पास तो दो दो ऑप्शन है। कैसा ट्रैवर्स है? ट्रैवर्स कैसा है? क्लोज ट्रैवर्स, बहुत अच्छे से तुम जानते हो। फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स के केस में समेशन ऑफ लेटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो कर दो, या समेशन ऑफ डिपार्चर ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो कर दो। तुम्हारा जो मन करे वो कर दो, आंसर आ जाएगा, कर लो। तो समेशन ऑफ लेटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो अगर करते हैं तो L1 cos 33.75 प्लस माइनस सब ऑटो केयर हो जाएगा, चिंता मत करना, प्लस 300 इंटू cos 86.3847। वैल्यू तुम पुट करना, मैं बोलता हूं थीटा 1, थीटा 2, थीटा 3, थीटा 4, थीटा 5, L1, L2, L3, L4, L5। तो मैं इक्वेशन लिख देता हूं भाई, जगह थोड़ी कम पड़ रही मेरे पास। तो समेशन ऑफ एल शुड बी इक्वल टू जीरो, तो यू विल गेट L1 cos थीटा 1 प्लस L2 cos थीटा 2 प्लस L3 cos थीटा 3 प्लस L4 cos थीटा 4 प्लस L5 cos थीटा 5
दैट शुड बी इक्वल टू जीरो. मेरे लाल, इस पूरी कहानी में सिर्फ एक ही अननोन है, दैट इज L1. किसी को नहीं अच्छा लग रहा है लैटिट्यूड, अरे भैया डिपार्चर से कर लो, नाराज क्यों हो रहे हो. तो समेशन ऑफ डिपार्चर शुड बी इक्वल टू जीरो, L1 sin थीटा 1 प्लस L2 sin थीटा 2 प्लस L3 sin थीटा 3 प्लस L4 sin थीटा 4 प्लस L5 sin थीटा 5 शुड बी इक्वल टू जीरो. यहां पर भी सिर्फ एक ही अननोन है L1, आंसर सेम आएगा. कौन सा नया कंसेप्ट लगा दिया जो तुम्हें नहीं पता था, बस ये बता दो. तो अगेन आई एम रिपीटिंग, व्हेनेवर यू विल सी अ क्लोज ट्रैवर्स, द फर्स्ट पॉइंट दैट शुड बी स्ट्राइक इन योर माइंड, दैट इज फॉर अ क्लोज ट्रैवर्स, फर्स्ट एंड लास्ट पॉइंट यही है बस. समेशन ऑफ लैटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो एंड समेशन ऑफ डिपार्चर ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो. बस खेल खत्म. यस, तो आई थिंक यू विल गेट L1 इज 396.79 मीटर. कह रहा मजा आ रहा है. अच्छा सर, मेरा 396.35 आया बेटा, कैलकुलेशन मिस्टेक है इसमें, और कुछ हो ही नहीं सकता है. कहीं ना कहीं कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हुई है, चेक कर लो, करेक्ट आंसर आ जाएगा, इसके अलावा कुछ है नहीं. और थोड़ा और चले, लेट्स सॉल्व वन मोर क्वेश्चन दैट इज ऑल्सो फ्रॉम योर गेट एग्जाम, क्वेश्चन नंबर थर्ड, गेट 2 मार्क. सर फ्री क्लासेस कैसा लग रहा तुम्हें, बस ये बताओ फ्री क्लासेस है कि पेड क्लासेस है. तो YouTube क्लासेस आर फ्री क्लासेस फॉर ऑल ऑफ यू. कोई बात नहीं, दोबारा से ट्राई करो बेटा, कोई बात नहीं, दोबारा से ट्राई करो, चीजें बदल जाती हैं लाइफ में. अंबाती साहब दोबारा से ट्राई करिए. हाँ भाई सवाल पे ध्यान दो, बताओ भाई क्या करना है. बोल रहा था लेंथ एंड द बेयरिंग ऑफ अ क्लोज ट्रैवर्स पी क्यू आर. अरे यार मुझे तो बस यही देखकर मैं प्रसन्न हो गया, मुझे यही देखकर सारी प्रसन्नता की अनुभूति हो चुकी है. दैट इज द क्लोज ट्रैवर्स. समेशन ऑफ एल्जेब्रिक समेशन ऑफ लैटिट्यूड ऑफ ऑल द लाइन शुड बी इक्वल टू जीरो. बस लगेगा तो यही लगेगा, देखे कैसे लगेगा, बस ये देखना है. लाइन दे रखी गई, लेंथ दे रखी गई, बेयरिंग दे रखी गई. कह रहा था मिसिंग वैल्यू, अरे मतलब एक लेंथ मिसिंग है और एक थीटा मिसिंग है मेरे लाल. टू फाइंड आउट द एल एंड थीटा, दो चीजें अगर अननोन है तो तुम्हें दो इक्वेशन चाहिए. है मेरे पास इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2. राइट द इक्वेशन 1 एंड राइट द इक्वेशन 2 फॉर द गिवन डेटा, सॉल्व द वैल्यू ऑफ एल एंड थीटा. दिस इज 2 मार्क प्रॉब्लम, जल्दी करके आंसर बता दो.
तो लिख दो यार, इसको मान लो एल वैल्यू लिख दूं, समेशन एल शुड बी इक्वल टू जीरो लो, तो 200 इंटू कॉस जीरो प्लस 1000 इंटू कॉस 45 प्लस 907 इंटू कॉस 180 प्लस एल इंटू कॉस थीटा शुड बी इक्वल टू जीरो इक्वेशन नंबर वन। इक्वेशन समेशन डी इज इक्वल टू जीरो लिख देता हूं, तो 200 इंटू साइन जीरो प्लस 1000 इंटू साइन 45 प्लस 907 इंटू साइन 180 प्लस एल इंटू साइन थीटा शुड बी इक्वल टू जीरो। इक्वेशन नंबर टू, फ्रॉम वन एंड टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ एल एंड थीटा। तो आई थिंक यस, एल यू विल गेट 707 मीटर, थीटा यू विल गेट 270 डिग्री, बी शुड बी द आंसर। Any problem, any doubt, any query to anyone? In this way, we have completed the entire concept of the traversing for a closed traverse. Closed traverse के केस में जो कुछ भी आपको पता होना चाहिए था अब तक पता चल गया है। तो we have discussed the concept part as well as the numerical problem. तो कल बड़े बेचैन हो रहे थे तुम लोग, सर सवाल हो गया, अब कोई doubt बचा हो तो पूछ लो। थोड़ा सा वेट करना है, सब चीजें हैं बट वन बाय वन। नाउ दिस टॉपिक इज कंप्लीटेड फ्रॉम माय साइड। इफ यू हैव एनी डाउट एनी क्वेरी एट एनी पॉइंट टिल नाउ, यू कैन आस्क योर डाउट, यू कैन आस्क योर क्वेरी। तो कंसेप्ट और एप्लीकेशन समझ में आ गया हो तो एक बार बता दो, अब कुछ तुम भी कर लो। तो नाउ यू आर इन द पोजिशन, यू कैन प्रैक्टिस द प्रीवियस ईयर क्वेश्चन गेट ईएसई ऑब्जेक्टिव कन्वेंशनल, जो तुम्हारा मनो लगाओ। सब समझ में आ गया, सब लगा लोगे। आज आग लगी है और बहुत पहले से लग रही है, तुमने आज ही ज्वाइन किया लग रहा है। ठीक है, तो दिस वॉज ऑल अबाउट फॉर द टूडेज क्लास, यह आज की क्लास का डिस्कशन था। आई होप यू गॉट द कंसेप्ट। नाउ इट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि अब ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना आपको और इन कंसेप्ट्स को रिटेन रखना है। टॉपिक इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर गेट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। गेट में इससे अच्छे सवाल आपको देखने को मिलते रहते हैं। So this is my Telegram group. All of you can join this Telegram group. You can simply search KKS10. You can search KKS10 on the Telegram, or you can follow this link to join the group. But in this group, you will get regular update about all my free classes. Thavi free classes ke link and PDF will also provided to you in this Telegram group. So those who have not joined this group yet, they all can join. Sabhi important information aapko is Telegram group mein mil jayegi. You can use this feature, Unacademy Ask a Doubt feature, where you can ask your unlimited doubts at any time as per your comfort language. You will get the solution, you will get the assistant in your home assignment. So you all can access this feature, that is the Unacademy Ask a Doubt feature. Aur ye important update is till the 17th September, there is some additional discount on your subscription on GATE and ESE. So jaisa aap dekh pa rahe hain, so for 12 month, 18 month and 24 month, these are the special pricing, or you can also avail discount on this special price just by using this code, that is KKS10. Is code ko use karke you can also avail 10% off on your subscription cost. So you can avail this offer till 17 September. So you can complete your subscription process for the Plus or for the Iconic. So in the case of Plus, you can go for the 12 month, 18 month or 24 month subscription. So these are the pricing for your subscription. Here you can use no cost EMI option. But aap sabhi is code ko use kar sakte hain to avail 10% off on your subscription cost. Same process you can follow in the case of Iconic, or in the case of Iconic, you can go for the 12, 18 or 24 month subscription. So these are the pricing for your Iconic subscription.
Here you can also avail the no cost EMI, or this code is valid for the 10% off on your subscription cost. So there will be the price hike. So before the price hike, you can complete your subscription process using this code, that is KKS10. So before the price hike, GATE or ESC ke subscription ke price hike ke pehle, aap apne subscription process ko complete kar sakte hain using this code, that is KKS10. You can also avail this offer of 6 plus 3 months. So in the cost of 6 month subscription, you will get additional 3 months in which you can complete, you can cover your GATE, ESC pre and ESC main exam. And to avail this offer, you need to apply this code while taking your subscription with Unacademy, that is KKS10. So this was all about for the today's class. Next we will meet at 9:30 PM. Aaj hi hum log milne wale 9:30 PM pe traffic engineering ki revision class ko aap join kar sakte hain. So if the code is required to attend the special class, you can use this code, that is KKS10. Class link will be provided to you in the Telegram group. So do like and share the session. If you are getting benefited from the sessions, do like and share. Subscribe the channel and hit the bell icon. Thank you everyone. Keep learning.